अस्सलाम वालेकुम जी। शाम का वक्त है और आपका भाई इस वक्त कुआलालंपुर में मौजूद है। मैं अभी अभी काम से वापस आ रहा था तो यहाँ से गुज़रते हुए मैंने ये लोकेशन देखी। मैंने कहा यहाँ से ना बैठ के बहुत प्यारा व्यू बनेगा, ठीक है जी, मर्दीका टावर का। तो आई थॉट लेट्स मेक अ वीडियो ऑफ मर्दीका टावर फ्रॉम अ वेरी वंडरफुल। So I just tried to came here and I just made some videos. So later I will be showing in my, I will be posting in my Instagram handle. And I think these are pictures that no one taken before. So in this video, I just wanna show you that if a nation decided to improve and develop, so slowly they will be doing their job and then developing their country, and they are doing their job very well. So for that reason I just came here. I just want to show you colors of Malaysia. I just came here, so I am visiting here, so I just wanted to show you that colors of a nation which is living with the different cultures within the people. Either you are Muslim, Buddhist, Hindu, Sikh, or any other religion. I don't know, so many religious people and religious temples I see in Malaysia. So that the meaning is that the true beauty of Islam, according to Islam, I see in Malaysia, that people are not disturbing each other, not involving each other into their religious affairs. They are doing their religious affair very calmly and then with no fear. So for that reason I just came here and then I just wanted to make a video that this is the true face of Islam, Malaysia. If you see vibrant culture, multi-ethnic society, and then development. This is not only the one only country in Asia that is developing, but the other neighboring countries as well, they are doing well, just because they are not involved in such things like India, Pakistan involved within each other, like some other countries like Bangladesh, Pakistan, Bhutan, Nepal, Maldives. In some way, Maldives also not involving in these things, but still they have so many things to carry on, because their situation also not very strong as a country, economy, so many things involving. So the thing is that I came here almost 2014 at first time, and this area was not developed like this right now. Just few buildings which was old, and then I mean there was not that high that they build Merdeka Tower like this now. So I just wanted to show you the beauty of Malaysia. So let's come with me and see some more beauty of Malaysia. That's it. Okay, now I made some wonderful pictures. I will be posting online soon. So let's take a break and move to my destination. I have to go to Subang Jaya, Sunway. So I am on my way to Sunway, Subang Jaya. So for that route, specific route, I need to take bus or either need to take LRT or MRT. So I will ask some uncle here. So which one can go to my location? Just now here got one bus. You can see this one. So I will be asking someone here maybe. But this is not my bus. I have to look for another one which is going to my location. So let's move on. Okay, that's it.
So here is the major bus hub, Pasarsini. You can see this all here from all over the KL. Buses coming here, going from here also as well. So this is the place, main hub from all over, where you go, where you come. You need to take bus here and then you can go wherever you want to go. So for my one, I think the 770, I think. My bus is 770. So let's look for that bus. I'm just trying to find that bus. So let's find out with me. So for me, following the rules is most important. So see, I'm crossing from zebra crossing. Even though there was no traffic, but as a law-obedient citizen, so I have to obey the law of Malaysia as well. So let's see which is that bus. Oh, Shalom, 750. So let's check with this bus, maybe this also going to Subangjaya. So let's ask him. This is Subangjaya, Sunway side. Huh? 770. Sunway? 770. Sunway. No, 770. This one, no, 705. Written Shalom. Oh no, sorry. From behind, I need to go out. Okay. हाँ जी, चक्कर हो गया साढ़े ना, बंदे ने उधर ही जाना सी, लेकिन वो थोड़ा मूड च सी, ते मींस दे वाज नॉट इन टू, आई थिंक दैट ही नेवर अंडरस्टैंड, इट्स नॉट माय हिज फॉल्ट, इट वाज माय फॉल्ट दैट आई कैन नॉट कन्वे हिम द प्रॉपर मैसेज फॉर वेयर आई गोइंग. सो ही वाज गोइंग टू शालम and I was going to Sunway, but I wrongly told him that I want to go to Subangjaya, and that's also my area name. So the reason, that's why he asked me to leave, so I leave. Allah Akbar. Eh, honda je kadi kadi is tarah de sharan se तो चले चलते हैं. हाँ, LRT में अब पसारसी में हम आ गए. यहाँ से अब हम बैठेंगे तो चलेंगे सनवे वाली साइड में. यहाँ पे आपको मैंने पहले भी बताया कि यहाँ पे प्रीपेड कार्ड है, गो के मेरा 1 रुपये का नुकसान हो गया, लेकिन मैंने सोचा सहूलत के साथ जाना अच्छा है, बजाय इसके कि बस में कभी कभी ना बड़ी परेशानी हो जाती है. अब यहाँ पर मैं आ गया हूँ, ये आप देखें, ये पसार सिंह हब में यहाँ पे हर तरफ ऑटोमेटिक वो लगी हुई हैं मशीनें, वो कि मुझे टिकट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको बताना चाह रहा हूँ, ये देखें, यहाँ पे आप आएँ, आपके पास अगर यहाँ पे पैसे हैं, यहाँ की चेंज है, यहाँ के रिंगिट है, तो आप यहाँ से पेमेंट डाल सकते हैं. अगर आपके पास कैश नहीं है तो आप कार्ड यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको आपकी तबीयत ख़राब हो रही है तो आप दवाओं के लिए भी यहाँ पर काउंटर अवेलेबल है. अगर आपको प्यास लग रही है तो यहाँ पे ड्रिंक भी अवेलेबल है, सॉफ्ट ड्रिंक्स. ठीक है जी, अब हम जा रहे हैं जी. यहाँ पे मैं टच करूँगा और मेरे लिए गेट खुल गया और ये आपका भाई अंदर आ गया. अब मैं जाऊँगा जी उत्तरा हाइट वाली साइड पे, KJ 37. तो KJ 37 जो है आगे से मेरा ख्याल है, और मुझे थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेंगी. यहाँ से उतरने वाला मामला है सहूलत के साथ चढ़ने के लिए, आपको सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेंगी जनाब, थक जाएंगे आप. अच्छा जी, अब बहुत आसान है, आप यहाँ से चढ़ते जाएं, सीढ़ियाँ चढ़ते जाएं, गिनते जाएं,
और ये आप आगे अब इस तरफ जो जाएंगे ना, मैं आपको बता देता हूँ, ये गोम्बक और पुत्रा हाइट, तो मैंने जाना है पुत्रा हाइट वाली साइड पे, सो लेट्स टेक पुत्रा हाइट वन। सो अब हम आ गए हैं पुत्रा हाइट वाली साइड पे, ठीक है जी। मेरे बिल्कुल सामने मर्दी का टावर है, अभी जिसकी आपके पिक्चर्स बनाई थी, तो ये बिल्कुल मेरे सामने है। ये यहाँ से आप सारा एरिया देख सकते हैं। वो के कैमरे की आँख वो नहीं दिखाती जो इंसानी आँख देखती है, इस सब जो माहौल की खूबसूरती है, पीछे ट्विन टावर्स की जो लाइटिंग है वो आपको नज़र आ रही है, यहाँ पे ट्विन टावर्स हैं। सो हाँ चलें देखते हैं कितनी देर में गाड़ी आती है और कितनी देर में ये ट्रैफिक या इशारा खुलता है। देखते हैं पहले कौन चलता है, प्राइवेट वाले या हम वाले। यहाँ उस वाली जो ट्रेन है वो जा रही है गोम्बक। पुत्रा हाई पसीना आ गया यार। ये बात है, यहाँ पे गर्मी है लेकिन बंदा जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट में होता है ना तो मौसम अच्छा हो जाता है दिल का। तो बाकी अब आपको क्या बताऊँ, सारा दिन बता बता के थक गया हूँ। अब अगले व्लॉग में कोई और जगह सेलेक्ट करूँगा, यहाँ की दो बन गए हैं अब काफ़ी हैं मेरा ख्याल है। लेकिन बात यह है कि मैं दो व्लॉग्स में इवन तीन में भी पूरे पसार से की या इस एरिया का ना आपको थारोली नहीं बता सकता। ये जस्ट जो है एक तायराना सा एक वो है व्यू है, वो सामने आप देख रहे हैं मस्जिद नगारा है, ये यहाँ की नेशनल मस्जिद है। यहाँ से व्यू आपको इतना अच्छा नहीं आएगा, आँख जो देखती है वो कैमरा नहीं देख पाता, तो अगर आपने आँख से नज़ारे लेने हैं तो खुद आएँ। तो आपका भाई तो यहाँ है, तो विस्मत उन संबतन वो सामने बिल्डिंग है ये वाली, ठीक है जी। फिर उसके साथ फोर पॉइंट्स बिल्डिंग है, ठीक है। और ये हमारा मर्दीगढ़ा, ये भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये भी फुली फंक्शनल नहीं हुआ है। इसकी लाइटिंग वगैरह और जो छोटा मोटा जो इन्होंने डेकोर किया है वो सिर्फ इसलिए किया है कि जो इसकी एक जज्बियत है, जो इसके अंदर एक खसूसियत है, वो अभी से लोग देखना शुरू कर दें, लेकिन इसको थोड़ा टाइम लगेगा मुकम्मल ऑपरेशनल होने में। अभी गो के किसी हद तक ऑपरेशनल है लेकिन नहीं, वो उस तरह से नहीं है। बहुत बड़ी बिल्डिंग है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ऐसे प्रोजेक्ट्स पे सालों लग जाते हैं, तो इन्वेस्टमेंट भी बहुत बड़ी है, खरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट है, लेकिन बिजनेस आइकॉन है ये, किसी भी मुल्क की तरक्की में ऐसी चीज़ें वाज़े मिसाल होती हैं। अब दुबई वालों ने ऐसी बिल्डिंगें बना बना के लोगों को अट्रैक्ट किया और आज देखो कितना बिजनेस ले रहे हैं। ये आ गई हमारी बड़ी बस, ठीक है जी। अभी हम चलते हैं, इस पर बैठ जाते हैं, सवार होते हैं। मैं कोशिश करता हूँ खिड़की के करीब बैठूँ ताकि आपको ना साथ साथ आउटर व्यू जो है वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पे हम आ गए। अभी यहाँ से ये चलेगी हमारे सामने जो बिल्डिंग है एंग्लो बैंक की, वो देखो सामने, यहाँ से हम निकलेंगे और आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ता है कि आप बिला इजाज़त किसी की तस्वीर वीडियो ना बनाएं, बाकी चलता है आप जो मर्ज़ी करें किसी को नहीं पड़ता। यहाँ का माहौल उस तरह से थोड़ा सा आज़ाद है पाकिस्तान के हवाले से, इंडिया के जैसे हमारे रीजनल जो एरिया है ना उस हवाले से, हर शख्स यहाँ पे दूसरे का एहतराम करता है, ठीक है जी। तो अभी हम सफ़र जारी कर रख चुके हैं, शुरू कर चुका हूँ मैं अपना सफ़र। तो ये जो बीच में अल्फाज का इधर उधर होना है ना, ये थोड़ा सा रश की वजह से आस पास लोग होते हैं, तो बंदा अल्फाज के छोड़ में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करता है जिसमें
चलें, चलते हैं। अल्लाह हाफिज़। पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ये देखें वो बच्चे बैठे हुए, तो बच्चे तो मन के सच्चे होते हैं, तो बच्चे अपने मौज मस्ती में।